आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने जियो फोन नेक्स्ट में यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हैं और यहाँ पर आपको प्रॉब्लम आ रही है कि आपकी स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपका साउंड यानी कि आपकी वॉइस रिकॉर्ड नहीं होती है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए सबसे पहले चेक करना है, इस टाइप से स्क्रीन रिकॉर्डिंग का एक ऑप्शन आपको मिलता है आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन पैनल में। यहाँ पर आपको शो होता है स्क्रीन रिकॉर्ड स्टार्ट। यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग करने के लिए जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं आपके पास ऑप्शन आ जाता है रिकॉर्ड ऑडियो। यहाँ पर रिकॉर्ड ऑडियो पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिल जाएगा, अगर आप माइक्रोफोन ओनली माइक्रोफोन से जो आवाज़ आएगी वो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, या फिर डिवाइस ऑडियो यानी कि जो आपके फ़ोन से साउंड आएगा वो रिकॉर्ड करना चाहते हैं, या फिर डिवाइस ऑडियो एंड माइक्रोफोन दोनों की अगर आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं वॉइस को, तो आप इसे सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका ये ऑन होना चाहिए, आप इसे ज़रूर चेक कर लीजिए। उसके बाद स्टार्ट पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर ऊपर टाइमिंग चलेगी 3 to 1 इस टाइप से, और यहाँ पर एक साउंड आ जाएगा और ऊपर आप पढ़ सकते हैं रिकॉर्डिंग स्क्रीन एंड ऑडियो, यानी कि आपका साउंड भी रिकॉर्ड अब ये करने लग जाएगा और आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।